नमस्कार, होंडा अकॉर्ड है 6 सिलेंडर। गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, मिसिंग और मिसफायर कर रहा है। चेक इंजन लाइट कंटिन्यू जल रहा है, मतलब वो चेक इंजन लाइट शो हो रहा है। देखते इसमें क्या ट्रबल कोड आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है। जैसा कि देख सकते हैं आप, चेक इंजन लाइट ब्लिंक कर रहा है इसका। वीडियो बना रहा ये लैपटॉप भी तुम लेके आ गए? ये इसका नहीं है ना? दुकान नहीं चला, अर्जुन कपूर का दुकान नहीं चला, कोई नहीं लेता। 400 रुपये वो कोई सामान लेता नहीं था ना, सामान कोई नहीं लेता था, इसके लिए नहीं। शाइनर था ना, शाइनर के पास शाइनर नहीं जाता, शाइनर के पास लड़की जाएगी। स्पेयर पार्ट होना चाहिए। अर्जुन को मिल जाएगा, अर्जुन नहीं कर पाएगा, वो वही उसको ठोक देगा पीछे से। आज बैंक के टाका कैश करता है, पैसे देता है। गाड़ी स्टार्ट रहने के बाद भी लाइट आ रहा है, ठीक है। देखते इसमें क्या है। सिस्टम सिलेक्शन, रेड फोल्ड कोड जाना है, गारंटी शीट। इसमें 3 ट्रबल कोड आ रहा है। एक तो ट्रांसमिशन का बता रहा है, गियर का है ये, और तो ऑक्सीजन सेंसर का है ये। बैंक 1 ओके, बैंक 1 बैंक 2 का है, मतलब दोनों सा ऑक्सीजन सेंसर में एक सेंसर, सॉरी दोनों साइलेंसर में जो ऑक्सीजन का वो कन्वर्टर है उसका एक सेंसर ख़राब है इसका, ठीक है। बैंक 1 और बैंक 2 इसमें 2 कन्वर्टर लगा हुआ है। 6 सिलेंडर होंगे, 3 इधर 3 इधर करके एक बार क्लियर करके देखते हैं इसको। मेरे ख्याल से जाएगा नहीं, क्योंकि गारंटी इश्यू वापस से आएगा। हाँ, तो ये जान नहीं रहा, सेंसर ख़राब है। जैसा कि देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है और ये लाइट ऑन है। इसका भी लाइट आ रहा है, गियर का भी आ रहा है, TCS का भी आ रहा है, और इसका भी जैसा कि देख सकते हैं। चाहे इधर फ़ायदा नहीं होगा, कंटिन्यू वीडियो बनाऊँ तो कुछ फ़ायदा तो होगा ना। फिर चेक करते बाहर में बड़ी देखते कोड आ रहा है। ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है, बट ये इसका नहीं बता रहा है। इसके नीचे और एक सेंसर लगा हुआ है। साइलेंसर में 2 सेंसर आते हैं, ठीक है। कभी कभी इसका भी प्रॉब्लम रहता है, बट इसके नीचे एक सेंसर और सेम इसके जैसे लगा है 4 वायर का। बैंक 1 इसका दिखा रहा है, और एक इसके पीछे साइड दिखाता हूँ आपको भी। यहाँ पे ये बैक साइड, यहाँ पे इसके पीछे साइड एक सेंसर लगा हुआ है। ये दोनों सेंसर ख़राब है। ये दोनों सेंसर रिप्लेस करके फिर क्लियर करके देखना पड़ेगा। फोल्ड क्लियर हो गया तो काम हो जाएगा। कभी कभी ये सेंसर खोल के साफ़ करने से भी क्लीन नहीं होता। WD-40 मार के इसको तार ब्रश मारेंगे तो भी साफ़ हो जाता है। किसको चाहिए था वाला? वाला मेरे को चाहिए था भाई। ये नहीं, जो कॉइल का वायर है, किसी में मिसिंग कर रहा था। जो चेक करके वापस से देखो, यही ट्रबल कोड आ रहा है। तो पैसा मेरे को ये देख सकते हैं आप कितना करंट टिश्यू क्या दिखा रहा है। V1 S1 V2 S1, यानी बैंक 1 बैंक 2 में S1 जो सेंसर है इसका, दोनों ख़राब है इसका।